दोस्तों ये बरकी मधानी है, चल नहीं रही थी। ये इसे चेक करते हैं कि क्या मसला है। तो सबसे पहले इसकी हम जो है ना लीड चेक करेंगे, लीड को आपस में मिलाएंगे और सीरीज पर चेक करेंगे। तो सबसे पहले इसकी जो सप्लाई वाली लीड है उसको चेक करेंगे। इन दोनों तारों को आपस में मिला देंगे तो सीरीज बोर्ड पर चेक करेंगे। तो दोस्तों इसकी लीड चेक की है वो तो ठीक है। अब इसका बटन चेक करेंगे। बटन के दोनों पॉइंट सीरीज बोर्ड पर आपस में मिलाएंगे। बटन भी ठीक है। वाइंडिंग वाली तारें खोल के अब इनको चेक करेंगे कि वाइंडिंग में क्या मसला है। लीड भी चेक की है, सप्लाई वाली वो भी ठीक है, बटन भी चेक किया है वो भी ठीक है। अब इसकी बाइंडिंग में कोई मसला है तो चेक करते हैं। तो दोस्तों अब इनकी ये कैपेसिटर वाली दोनों लीडें ठीक है, सप्लाई वाली लीड भी ठीक है। तो दोस्तों बटन में मसला था, कभी काम करता था कभी नहीं करता था। अब इसका बटन चेंज करते हैं। तो बटन भी चेंज करने का तरीका आप देख लें कि मधानी का जब बटन ख़राब हो जाए तो कैसे चेंज करते हैं। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। सप्लाई वाली लीड का एक सिरा फेस वाला स्विच के साथ लगाएंगे। अब मोटर का जो मेन लीड है वो स्विच के साथ करेंगे उसका कनेक्शन। अब कैपेसिटर का कनेक्शन करेंगे। अब इस पर सलीब का टुकड़ा चढ़ाएंगे।
सप्लाई वाला अब सप्लाई के साथ कैपेसिटर का कनेक्शन करेंगे। तो कैपेसिटर का दूसरी तार बाइंडिंग वाली तार के साथ और जो सप्लाई वाली केबल है उसके साथ लगाएंगे। तो इस तरह तो दोस्तों वापस इसको फिट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इसको सीरीज पर चेक करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये ठीक हो चुकी है। इसमें बटन का मसला था, स्विच का वो हमने चेंज कर दिया है।